बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार कस्टर्ड सेवइयाँ। बहुत ही क्विक रेसिपी है, सिर्फ 5 मिनट में बन जाती हैं। बहुत ही आसान तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और बच्चे बड़े सब बहुत शौक़ से खाते हैं। अगर आप एक बार ये बनाएंगे तो वो बार बार आपसे बनाने की फरमाइश करेंगे। छोटी ईद हो, बड़ी ईद हो या फिर कोई भी खुशी का मौका हो तो ये मज़ेदार सी रवायती डिश यानी सेवइयाँ ज़रूर बनती हैं। मैंने एक पैकेट कलरफुल सेवइयों का ले लिया है। ये बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनती हैं। तो चले फिर मिलके इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं एक कढ़ाई में 2 टेबलस्पून देसी घी के डालूंगी। आप इसकी जगह पे कोई सा भी घी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कुकिंग ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक पैकेट है सेवइयों का, तो मैं इसमें डाल दूँगी। तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए हमने लो फ्लेम पे इनको फ्राई कर लेना है। सेवइयों को हल्का सा फ्राई करने के बाद मैं इसमें डालूंगी तकरीबन 4 कप दूध। ये बॉयल किया हुआ मिल्क है और इसमें दूध की मलाई भी शामिल है। अगर आप चाहें तो आप टेट्रा पैक मिल्क भी यूज़ कर सकती हैं। दूध शामिल करने के बाद हल्का सा इनको मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही मैं इसमें शामिल करूँगी तकरीबन हाफ़ कप चीनी। चीनी मैं यहाँ पे थोड़ी ही यूज़ करूँगी, ये मैंने फुल कप लिया तो है लेकिन मैं सिर्फ हाफ़ कप ही यूज़ करूँगी। आप चाहें तो आप 4 चम्मच चीनी के इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके साथ ही मैं शामिल कर दूँगी इलायची पाउडर। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं है तो फिर आप 2 या 3 सब्ज़ इलायचियाँ भी डाल सकती हैं इसमें। लो फ्लेम पर हम सेवइयों को पकने के लिए रख देंगे और जब तक सेवइयाँ पकती हैं इसके साथ ही मैं थोड़ा सा कस्टर्ड जो है वो दूध में मिक्स करके रख लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन हाफ़ कप के करीब दूध लिया है। 2 चम्मच मैं इसमें डालूँगी वनीला कस्टर्ड पाउडर के। आप इसमें कोई सा भी कस्टर्ड जो है वो मिक्स कर सकती हैं, जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो आप उसको मिक्स कर लें। हमने अच्छे तरीके से इसको ठंडे दूध में मिक्स कर लेना है। अब हम कस्टर्ड को सेवइयों में मिक्स कर देंगे और साथ ही हमने चम्मच भी चलाते रहना है ताकि इसकी गुठलियाँ ना बने। कस्टर्ड आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा और इसके साथ ही लो फ्लेम पर हम सेवइयों को भी पका लेंगे। आप चाहें तो आप अपनी चॉइस के कोई से भी ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता, बादाम, नारियल, किशमिश अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकती हैं, लेकिन मैं एंड पे इसमें डालूँगी। ये देखें ये तकरीबन गाढ़ा हो चुका है। हम इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे, ठंडा होने पे ये मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा। तो मैं इसको यहीं पे उतार लूँगी। फ्लेम को हम बंद कर लेंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। ठंडा होने पर हम इसको सर्विंग बाउल में शिफ्ट कर देंगे और ये देखें ठंडा होने पे ये मज़ीद गाढ़ा हो रहा है। बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनता है, बच्चे बड़े सब बहुत शौक़ से खाते हैं। ड्राई फ्रूट्स के साथ आप इसको गार्निश करें और फ्रिज में तकरीबन 2 से 3 घंटे के लिए रख दें। ठंडा होने पे ये बहुत ही टेस्टी लगता है और गर्मियों में तो इसको खाने का बहुत ही मज़ा आता है। ईद के मौके पर सेवइयाँ बनाना हमारी बहुत ही खूबसूरत और पुरानी रवायत है। आप भी लाजमी इस डिश को ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दें प्लीज़। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फ़रमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शरफ़ अता फ़रमाए। आमीन। थैंक्स फॉर वॉचिंग।